बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय डियर फैमिली। उम्मीद करता हूँ आप बिल्कुल खैर वाफियत से होंगे। अहमदाबाद स्टेशन जी बिल्कुल गुजरांवाला में मेट्रो बस सर्विस का आगाज़ होने ही वाला है। मेट्रो बस रूट की तैयारी की जा रही है। मेट्रो बस के स्टेशन कहाँ कहाँ बनाए जाएंगे, तमाम तर डिटेल्स आपके साथ शेयर करूँगा। ये गखड़ से अहमदाबाद की तरफ आते हुए आखिरी मेट्रो स्टेशन ये होगा। अहमदाबाद स्टेशन से ये है, ये हाल मचा रहा है तो है कोई हाल। मकसद ही है बात करने का कि हमारी आवाम माशाल्लाह से, ये जो ड्राइवर हजरात हैं, कुछ भी नहीं है, कोई नहीं खड़ा आगे, लेकिन हाथ में जाते रहना है डर कैफ। ये टोटल 27 या 25 मेट्रो स्टेशन बनाए जाएंगे और मैं आपके साथ हर मेट्रो स्टेशन की डिटेल शेयर करूंगा। कौन आज मैं आपको दिखाने के लिए जा रहा हूं गुजरांवाला की तारीख का सबसे बड़ा तरक्याती मंसूबा। जी हां, बिल्कुल मैं बात कर रहा हूं गुजरांवाला मेट्रो बस प्रोजेक्ट की। वीडियो का आगाज कहां से किया मैंने? अहमदाबाद मोड़ से, और जाना है गखड़ तक। गखड़ इसका पहला स्टेशन है और ये जहां मैं खड़ा था ये आखिरी स्टेशन है। और यहां से चलते चलते मैं आपके साथ गुजरांवाला का ये सारा सफर, जिस रोड पर ये रूट यानी कि जहां पे मेट्रो बस चलेगी वो रूट आपसे शेयर करते हुए आगे बढ़ना है। आपसे गुजारिश सिर्फ यही है कि अपने भाई की इस मेहनत को अप्रिशिएट कीजिएगा। अगर आपने इस चैनल मलिक सजाद रिजवी को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, बराह करम चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिएगा। अपनी राय का इजहार इस कमेंट बॉक्स में लाजमी कीजिएगा। मैं गुजरांवाला का रिहायशी तो नहीं हूं, लेकिन इंशाअल्लाह ताला कोशिश करूंगा कि इसके बारे में जो भी रियलिटीज़ हैं वो आपसे शेयर कर सकूं। ये नहर आप देख रहे हैं, इस नहर से थोड़ा आगे आएंगे तो यहां से मेट्रो बस ने अंडरग्राउंड चले जाना है, यानी कि अंडरपास बनाया जाएगा। यहाँ पे मेट्रो बस सर्विस कुछ अंडरपासेस से गुजरेगी और एक टनल भी है 3-3.5 किलोमीटर की। बहुत ही वैसे शानदार मस्जिद है ये, मस्जिद अक्सा। नाम भी बहुत प्यारा रखा हुआ है। ये गुजरांवाला की एक मशहूर मस्जिद है, वो लिखा हुआ आई लव गुजरांवाला। इट मीन्स के हम गुजरांवाला में एंटर हो रहे हैं। आज के इस व्लॉग में हम ना सिर्फ रूट देखेंगे बल्कि ये भी बात करेंगे कि ये मंसूबा गुजरांवाला की किस्मत कैसे बदल देगा। माय डियर फैमिली, ये मेट्रो बस प्रोजेक्ट तकरीबन 30 किलोमीटर से जायद 31 किलोमीटर तक है तकरीबन, और इसका मकसद गुजरांवाला के शहरियों को जदीद और सस्ती सफरी सहूलियात फराहम करना है। सिर्फ गुजरांवाला ही नहीं, जैसे कि आपने देखा कि इसमें अहमदाबाद भी है, गखड़ भी है, क्योंकि गखड़ से ही इसने चलना है। गखड़ पहला स्टेशन होगा और इस तरफ को स्टेशन आएंगे आगे चलते चलते मोड़ अहमदाबाद तक आखिरी स्टेशन होगा। तो मैं एक बात आपसे जरूर करना चाहूंगा कि ये ऐसा प्रोजेक्ट है जो आपके इलाके की किस्मत को बदल देगा। इस पर भी हम आगे चल के बात करेंगे इंशाल्लाह ताला। फिलहाल मैं आपके साथ ये डिटेल्स शेयर कर दूं कि इस रूट पर तकरीबन 24 से 25 स्टेशंस बनाए जाएंगे और आपके सामने आप देख रहे हैं साइड पे एक स्टेशन बनाया भी जा रहा है। यानी कि इस रूट पर मेट्रो स्टेशंस के बनाने का काम शुरू हो चुका है। अब हम कह सकते हैं कि साल तो खैर कम है, 2 साल के अंदर अंदर यहाँ पे मेट्रो बस मुकम्मल तौर पर फ़ाल होगी। 1 साल का टारगेट दिया है लेकिन टाइम लग सकता है। ये लिफ्ट बनाई जा रही है। यहाँ पे जितने भी मेट्रो स्टेशन बनाए जा रहे हैं ये तमाम के तमाम मेट्रो स्टेशन ज़ेरे ज़मीन होंगे। अभी तक जो ड्राइंग आई है ज़ेरे ज़मीन होंगे और आपने टिकट लेके नीचे से ही ऊपर आना है और ग्राउंड पर आपको मेट्रो बस मिलेगी। और ख़ास बात यह है इन मेट्रो स्टेशन की कि यहाँ पे लिफ्ट्स लगाई जा रही हैं। इससे पहले लाहौर में जो मेट्रो बस है वहाँ पे किसी किस्म की कोई लिफ्ट नहीं लगाई गई है। यहाँ भी बैरियर एक स्टेशन ये हमारे सामने आ गया। अब देखें यहाँ भी मेट्रो स्टेशन बनाया जा रहा है। तो अब एरिया कौन सा है ये आपने खुद देखना है, आपको अंदाज़ा होना चाहिए। आप इस इलाके से अगर हैं तो आप इसको देख के अंदाज़ा लगा सकते हैं। यहाँ आसपास की सिंबल्स को देखें, लैंडमार्क को देखें और पहचानें कि ये कौन सा एरिया है। यहाँ साइड्स पे
एक चादर लगाई गई है, इलाके को कॉर्डन ऑफ किया गया है, सेंटर से मेट्रो बस ने चलना है। और अभी मेट्रो बस का रूट जो आप देख रहे हैं, यहाँ पे खाका डाला हुआ है, इसके ऊपर अभी असफाल्ट वर्क होना है। सामने है जिनाह पार्क। मैं इस टाइम गुजरांवाला की बहुत ही मशहूर पार्क जिनाह पार्क के करीब पहुंचा हूं। अच्छा, एक चीज़ गौर करना, लेफ्ट साइड पे जो इलाका है ना, जो रोड है, यहाँ पे बहुत पार्क्स हैं। नेशनल पार्क भी है शायद, कुछ ऐसा करके मैंने सुन रखा है। यहाँ पे शेरावाला बाग भी है यहाँ पे। तो यार ये भी कितनी प्यारी मस्जिद है ना, माशाल्लाह। अच्छा, जो इलाका है चंद द किला, चंद द किला, वहां पे जो फ्लाईओवर है उसके साथ अंडरपास बनाया जाएगा और मेट्रो बस को उस अंडरपास से गुजारा जाएगा। तो पूरे गुजरांवाला का ये ट्रांसपोर्ट सिस्टम बहुत बेहतर होने जा रहा है। ये बस सर्विस लाहौर मेट्रो की तरह जीटी रोड के ऐन वस्त में चलेगी, जिससे ट्रैफिक का दबाव भी कम होगा और आम आदमी का वक्त भी बचेगा। अब बात करते हैं इस मंसूबे के असरात की। किसी भी शहर में जब मेट्रो जैसा बड़ा मास ट्रांजिट सिस्टम आता है तो वो शहर ग्लोबल सिटी बनने की तरफ कदम बढ़ाता है। मेट्रो आने से सड़कों का इंफ्रास्ट्रक्चर बेहतर होता है, अंडरपास और फ्लाईओवर्स बनते हैं, जिससे शहर की लुक ही बदल जाती है। जिन इलाकों से मेट्रो बस गुजरती है वहां जमीनों की कीमतें रातों रात आसमान को छूने लगती हैं। खास तौर पर जहां मेट्रो स्टेशन बनता है उसके 500 मीटर के दायरे में कमर्शियल एक्टिविटी बढ़ जाती है, दुकानों के किराए बढ़ जाते हैं और नए प्लाजे बनना शुरू हो जाते हैं। अगर आप स्टूडेंट हैं और यहाँ पे कोई यूनिवर्सिटी होगी तो भाई हॉस्टल्स की प्राइसेस तो वैसे ही आपके हाथ से निकल जाएंगी। तो हर चीज़ के रेट्स बढ़ जाते हैं क्योंकि कन्विंस आपको मेट्रो बस मिल जाती है और मेट्रो स्टेशन मिल जाता है। इवन कि अगर मेट्रो स्टेशन आपके घर के करीब है तो आपको ट्रैवलिंग करना, आने जाने में कोई दिक्कत भी नहीं होती है। ये सिर्फ एक बस नहीं है, ये एक मुआशी इंजन है। वो तालिब इल्म जो कॉलेज पैदल या रिक्शों पर धक्के खाकर जाते हैं, वो मजदूर तबका जो अपनी आधी दिहाड़ी किराए में दे देते हैं, ये प्रोजेक्ट उनके लिए एक बहुत बड़ी नेमत होगा। जब लोगों का सफ़र आसान होता है तो कारोबार में तेज़ी आती है। गुजरांवाला जैसा सनती शहर इसका सबसे ज़्यादा हकदार था, क्योंकि यहाँ के लोग मेहनती हैं और उनका वक्त बहुत कीमती है। वक्त तो हर एक का ही बहुत कीमती है अगर कोई समझे तो। आप देख सकते हैं कि जहाँ जहाँ से हम गुजर रहे हैं आपको रास्ते टूटे फूटे नज़र आ रहे हैं। क्यों? इसलिए कि यहाँ पे सीवरेज के पाइप डाले जाएंगे, शहर के सीवरेज सिस्टम को भी बेहतर बनाया जा रहा है, जिस वजह से इन्होंने यहाँ पे इस खुदाई की है और यहाँ मैन होल्स बनाए जाएंगे, सीवरेज के पाइपलाइन बिछाए जाएंगे। मैं इस टाइम आ चुका हूँ अब एक और स्टेशन की तरफ। तो हम जहाँ जहाँ से गुजर रहे हैं आप देखते जाएं कि यहाँ यहाँ पे स्टेशंस बनाए जा रहे हैं। मैं हुकूमत से गुजारिश करना चाहूँगा, जिस तरह आपने लाहौर में मेट्रो बस सर्विस का आगाज़ किया, लेकिन अभी तक लोग इस प्रॉब्लम से गुजरते हैं कि उनको सीट नहीं मिलती, खड़े होकर ट्रैवल करते हैं। लाहौर के अंदर मेट्रो बसेस की तादाद काफ़ी कम है और पैसेंजर्स की तादाद काफ़ी ज़्यादा है। हुकूमत बसेस को कम क्यों कर रही है ये समझ नहीं आया, और हुकूमत ने बसेस को क्यों एक्स्ट्रा नहीं लगाया यहाँ पे। आप तसव्वुर करें अगर आप में से किसी ने मेट्रो बस का ट्रैवल किया हो लाहौर में, स्पेशली लोग बेचारे खड़े होकर ट्रैवल करते हैं, उनके पास बैठने के लिए सीट नहीं है, धक्कम धक्के होते हैं और बाज़ औक़ात तो ये सीन होता है कि 3-3 4-4 गाड़ियां गुजर जाती हैं, बैठने की जगह ही नहीं होती, तो गाड़ी में सवार होने की जगह ही नहीं मिलती। तो इन सारी चीज़ों को हुकूमत पंजाब ने देखना है। उनको चाहिए कि कुछ एक्स्ट्रा गाड़ियां यहाँ पे लॉन्च करें ताकि हर बंदा आसानी से बैठ के ट्रैवल कर सके, पुरसकून अंदाज में जा सके। नंबर 2, जो दूसरा बड़ा मसला है वो ये है कि सख्त गर्मी और ह्यूमिडिटी, सफोकेशन, हबस जैसे मौसम के अंदर भी मेट्रो बस में एसी नहीं चलाए जाते हैं, क्योंकि बंदा बेहोश हो जाएगा भाई। तो एसी आपने लगाए हुए हैं तो उनको ज़रूर ऑन किया करें, या तो ख़राब रहते हैं या चलते ही नहीं है।
ये है ट्रैफिक ब्यूरो, गुजरांवाला सिटी का ट्रैफिक ब्यूरो है ये। तो मैं ये अर्ज करना चाहूंगा कि जब आपका ये प्रोजेक्ट लाहौर में अभी तो चल तो रहा है लेकिन वो मजा नहीं है यार, यहां उसके साथ ये सलूक ना करना। ये फ्लाईओवर है और ये आई थिंक सिटी फ्लाईओवर इसे कहते हैं, गुजरांवाला का एक बड़ा मशहूर फ्लाईओवर। यहां पे मैं एक और बात आपसे अर्ज करता चलूं कि लेफ्ट साइड पे जो प्रॉपर्टी आपको नजर आ रही है, इसके बारे में ये कहा जा रहा है कि तकरीबन 8 फुट तक वो प्रॉपर्टी जो रोड के ऊपर है उसको डिमोलिश किया जाएगा। ठीक है, और इस पर काम अभी बाकायदा शुरू नहीं हुआ, लेकिन ये माइंड है इनका, ये प्लान है कि रोड पर आने वाली दुकानों को तकरीबन मैक्सिमम 8 फुट जाएगी। निशान लग जाएंगे हुकूमत की तरफ से, जो इंजीनियर्स आएंगे वो निशान लगा देंगे। वो कब आएंगे वो तो वक्त बताएगा। अलबत्ता शेरावाला बाग से जीपीओ तक, ये देखिए शेरावाला बाग आ गया, यहां से लेके जीपीओ तक का इलाका है जो थोड़ा सा डिस्टर्ब होगा, कुछ कुछ जगह यहां से जाएगी। और प्लान क्या है हुकूमत का? प्लान ये है कि जब मेट्रो बस यहां से गुजारेंगे तो डेफिनेटली रोड तंग होगी, तो इनका यहां प्लान ये है कि एक टनल बनाई जाएगी, जेरे जमीन एक रास्ता निकाला जाएगा जो तकरीबन 3-3.5 किलोमीटर लंबा होगा, उसके अंदर से मेट्रो बस चलेगी। तो शायद इसी पर्पस के लिए ये मार्केट का प्लान है इनका। डेफिनेटली अब ये इंजीनियर्स बेटर जानते हैं कि ऊपर मार्केट रहे, नीचे से अगर वो कोई रास्ता निकाल लें तो कोई असर तो नहीं आता ऊपर की मार्केट में। अगर तो नहीं आता तो फिर तो, लेकिन आप देख सकते हैं यहाँ पे कि काफ़ी ज़्यादा रोड के ऊपर प्रॉपर्टी आई हुई है, जीपीओ तक यही सीन चल रहा है। इसलिए हुकूमत ने प्लान किया कि इसको क्लियर करवाया जाएगा। अब यहाँ लोगों को चेक्स दिए जाएंगे, या डेफिनेटली जिनके पास रजिस्ट्री इंतकाल है हुकूमत उनको चेक्स देगी। कितने चेक्स देगी वो तो आने वाला टाइम ही बताएगा। जितनी प्रॉपर्टी जाएगी उतने चेक्स उसी हिसाब से इनको मिल जाएंगे। गुजरांवाला के अंदर मेट्रो बस सर्विस का ये प्रोजेक्ट बड़ा ज़बरदस्त प्रोजेक्ट है, और मैं आपसे बार बार ये कहूँगा कि आप लोग मुझे अपनी फीडबैक ज़रूर शेयर करें इस वीडियो के बारे में, गुजरांवाला के बारे में, और आप मुझे बताएं ताकि मैं आपके पास आके आपकी प्रॉब्लम्स को हाईलाइट कर सकूं। ये एक और स्टेशन बनाया जा रहा है यहाँ पे, तो देखिए हम गुजरते जा रहे हैं और हमें स्टेशंस नज़र आते जा रहे हैं। इट मीन्स के स्टेशंस पर बाकायदा काम शुरू है। ये कितना प्यारा है वैसे ये सीन। गुजरांवाला की मैं देख रहा हूँ एक ही रोड है, मुकम्मल लंबी रोड चलती जा रही है, और इसने सीधा ऐसे ही गखड़ पहुंच जाना है। स्टेशन नंबर 30 वो लिखा हुआ उधर। माय डियर फैमिली, आप ये व्लॉग किस शहर से या किस मुल्क से देख रहे हैं, आप अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा। माय डियर फैमिली, जब भी तरक्की आती है, जब ज़राए आमदोरफ्त जदीद हों, तो मुल्क और वो जगह वो शहर तरक्की करते हैं। ये मेट्रो गुजरांवाला के पहलवानों के लिए एक तोहफा है। अच्छा, इसके कुछ स्टेशंस जो मेरे माइंड में है जिनका नाम मैं आपसे शेयर कर देता हूं, बाकी ग्राउंड रियलिटी आपके सामने, आप देखते जाएं। दखड़ मंडी तो इसका पहला स्टेशन होगा ना, जो इसका डिपो है, जहां से मेट्रो बस ने आगे टर्न लेके वापस चले जाना है। राहवाली में भी एक स्टेशन बनाया जाएगा, सब्जी मंडी भी स्टेशन बनाया जाएगा, फिर कैंट एरिया में भी बनाया जाएगा, डीएच डिफेंस गेट वहाँ भी बनाया जाएगा, और इसके अलावा जनरल बस स्टैंड भी बनाया जाएगा। पिंडी बाईपास में भी मेट्रो स्टेशन बनाया जाएगा। सियालकोटी गेट है ना, वहाँ भी बनाया जाएगा। ये भी मेट्रो स्टेशन कोई बनाया जा रहा है, अभी आगे काम हो रहा है, उन्हें बोर्ड लगे हुए हैं। और गोंदला वाला अड्डा वहां भी बनाया जाएगा। शेरांवाला बाग में भी मेट्रो स्टेशन बनाया जाएगा। चांदा किला भी बनाया जाएगा। चांदा किला, अहमदाबाद मोड़ तो वो तो लास्ट होगा ना। और 2 मेट्रो स्टेशन टनल के अंदर बनाए जाएंगे, जो ये बनेंगे
सिटी फ्लाईओवर है ना जो लाहौर, ये गुजरांवाला का सिटी फ्लाईओवर, उसके आसपास जो टनल बनेगी 3-3.5 किलोमीटर की। अच्छा, एक और भी नंदीपुर भी मेट्रो स्टेशन ने बनना है, अजीज क्रॉस यानी कि कचहरी भी बनना है, डीसी रोड भी मेट्रो स्टेशन बनाया जाएगा, मॉडल टाउन भी मेट्रो स्टेशन बनाया जाएगा, शाहराए कायदे आजम भी मेट्रो स्टेशन बनाया जाएगा, गुजरात रोड जंक्शन भी बनाया जाएगा, और खोजियानी यहां पर भी बनाया जाएगा। ये सामने देखें कंस्ट्रक्शन हो रही है, इट मींस यहां भी मेट्रो स्टेशन बनाया जा रहा है और क्रेन लगी हुई थी, देखा आपने? तो काफी स्पीड के साथ काम है। और जेर जमीन स्टेशन जो हैं वो शहर के गुंजान आबाद इलाकों, जैसे अंदरून शहर का हिस्सा है, वहां भी 2 स्टेशन जैसे मैंने आपसे जिक्र किया, और मेन बस टर्मिनल और रेलवे स्टेशन के करीब ऐसे पॉइंट्स बनाए जाएंगे जहां मुसाफिर दीगर ट्रांसपोर्ट के लिए आसानी से मुंतकिल हो सके। गुजरांवाला काफी तरक्की कर रहा है। माहौल को साफ रखने के लिए तमाम स्टेशंस को सोलर एनर्जी पर मुंतकिल किया जाएगा, इनमें सोलर सिस्टम लगाया जाएगा। देखते हैं कि क्या हुकूमत अपने इस प्रोजेक्ट को पाया तकमील तक पहुंचा पाएगी। सोलर सिस्टम की बात कर रहा हूं। इस सामने बोर्ड लगे हुए हैं, हाफिजाबाद लाहौर जाना है तो लेफ्ट, सियालकोट रावलपिंडी जाना है तो राइट रहना है आपने। बारिश के पानी की निकासी के लिए सड़क के दोनों अतराफ में 62 किलोमीटर तवील ड्रेनेज सिस्टम भी बनाया जा रहा है। ये गुजरांवाला, आई लव गुजरांवाला फ्लाईओवर के ऊपर से हम गुजर रहे हैं और सीधा जा रहे हैं गखड़ वाली साइड पे। यहां से मेट्रो बस कहां से गुजरेगी? मेट्रो बस, आई थिंक मेट्रो बस का रूट नीचे ही होगा, फ्लाईओवर के ऊपर मेट्रो बस नहीं जाएगी। 1 साल का इनके पास टारगेट है, लेट्स सी क्या बनता है भाई। आपका क्या ख्याल है कि विद इन अ ईयर क्या ये प्रोजेक्ट मुकम्मल हो जाएगा? अच्छा, मैं लास्ट टाइम यहाँ आया था तो खाने के हवाले से मैं आपसे बल्कि सजेशन लेना चाहूँगा, कोई यहाँ रेस्टोरेंट आसपास जो हमारे इसी रोड के आसपास कहीं लगता हो, क्योंकि टाइम इतना नहीं था, खाना खाना था, मैं ढूंढता रहा, घूमते फिरते रहे और कहीं हमें आसपास कोई रेस्टोरेंट नज़र नहीं आया। तो वो पता नहीं कौन सी जगह थी, फिर एक खोखा टाइप नहीं होता, अच्छा वैसे मुझे वो जगह अच्छी लगती है, देसी माहौल, वहाँ पे खाना खाया था। तो जैसे ये है ना, ये शायद आज़म लिखा हुआ है, इस तरह की जगह अच्छी होती हैं। वैसे गुजरांवाला में मैंने एक चीज़ महसूस की है जो मुझे अच्छा लगा, साइन बोर्ड्स भी यहाँ पे मैंने कुछ देखे हैं, मतलब मेन कम से कम जो टर्निंग पॉइंट्स हैं वहाँ साइन बोर्ड्स लगे हुए हैं। जो सीवरेज का काम किया जा रहा है उसका सबसे बड़ा फायदा ये होगा कि जब बारिश होती है तो पूरा शहर पानी में डूब जाता है। अब इंशाल्लाह ताला जब बारिश होगी तो आपको पानियों से नहीं बल्कि साफ सुथरी रोड से गुजरना होगा, बिल्कुल इंशाल्लाह ताला। ट्रैफिक काफ़ी ज़्यादा है। रश क्यों है कि आगे ट्रैफिक वार्डन्स ने गाड़ियों को रोक रखा है, नाका लगाया हुआ है, जिस वजह से इस टाइम पे शहरी बहुत ज़्यादा जलील हो रहे हैं। पाकिस्तान के अलावा शायद मैंने किसी और कंट्री में लंबी लंबी लाइंस सिर्फ इसलिए लगी देखी हो कि ट्रैफिक पुलिस ने रोका होगा, गाड़ियों की चेकिंग हो रही है, नाका लगा हुआ है। ऊपर से ये काम की वजह से हालात नहीं है। ठीक है, अभी चलते हैं आगे, चल के देख के आते हैं, क्योंकि मुझे किसी ने बताया पीछे कि भाई आगे ट्रैफिक पुलिस वालों ने रोका हुआ है, गाड़ियों को चेक कर रहे हैं। तो चेक कर रहे हैं या शायद वैसे गुजारी जा रहे हैं, एक एक करके गाड़ी गुजार रहे हैं, कोई होगी मुखबरी। लेकिन वैसे हम इस सिस्टम से बाहर कब निकलेंगे, इस कल्चर से बाहर कब आएंगे, किस तरह जलील होकर यहाँ से आवाम को जाना पड़ रहा है। हाँ, इसके साथ साथ मैं आपकी खिदमत में ये भी अर्ज़ कर दूं कि आने वाले टाइम में जब रोड वर्क शुरू हो जाएगा तो बड़ी बड़ी मशीनरी स्टेशंस बनाने के लिए जब इस्तेमाल होगी, वैसे मशीनरी सारी तो अंदर ही होगी लेकिन फिर भी ये सारी रोड्स भी तो बननी है, तो आपको एहतियात का दामन हाथ से नहीं छोड़ना है, पुरसकून अंदाज में गुजरना है, सेफ्टी मेजर्स का ख्याल रखते हुए। कॉर्डन ऑफ किया हुआ है वैसे एरिया को, लेकिन जहां जहां पे कॉर्डन ऑफ नहीं किया वहां पे ध्यान से गुजरना है आपने, यानी कि रोड के ऊपर
इन्होंने बाकायदा चादरें लगाई हैं ताकि जहाँ काम हो रहा है वो हिस्सा अलग हो जाए। जहाँ पे चादर नहीं लगी, हटी हुई है या घिरी हुई है, आपने गुजरते हुए ध्यान से वहाँ से गुजरना है। जैसे देखें रोड के सेंटर में भी इन्होंने यहाँ काम करना है, प्रॉपर इस एरिया को कवर नहीं किया, लेकिन रात के पहर में जब आप यहाँ से गुजरेंगे तो आपको यहाँ पे रोशनी नज़र नहीं आएगी। हुकूमत से गुजारिश करेंगे बल्कि यहाँ के मैडम सीएम पंजाब मरीम नवाज साहिब, आप जानती हैं दाता दरबार लाहौर के सामने कितना बड़ा इंसिडेंट हुआ था। एक लड़की, उसकी बेटी छोटी, दोनों मैन होल के अंदर गिर जाती हैं, दोनों अल्लाह को प्यारे हो जाते हैं। और फिर उसके बाद आपने पूरे लाहौर में सेफ्टी के अहकामात बहुत हद तक और इनके इंतज़ामात को बहुत हद तक बढ़ा दिया था। तो ये अच्छी बात है और मैं चाहूँगा कि यहाँ पर भी आप ऐसा करें कि सेफ्टी मेजर्स का ख्याल रखते हुए यहाँ पे लाइट्स लगाएं। इन्होंने किया क्या हुआ है कि ऊपर ये जो रॉड लगे हुए ना, इसके ऊपर टेप तो लगाई हुई है कि रात के टाइम ये रोशन होगी आपकी गाड़ियों की लाइट से, लेकिन नहीं, आप यहाँ पे लाइट दें, प्रॉपर रोशनी लगाएं। जब तक काम मुकम्मल नहीं होता लाइट्स को प्रॉपर यहाँ पे अरेंज कर दें ताकि गुजरने वालों की जानों का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी हो सके। और ये रियासत की ज़िम्मेदारी है, ना कि कोई बेचारा यहाँ से गुजरे इसके साथ टकराए और बड़ा नुकसान हो जाए। ये रोड की कटिंग की जा रही है उस तरफ। इन्होंने करना यह है कि थोड़ा सा जहाँ जहाँ पे रोड ख़राब है वहाँ से कटिंग करके उस रोड को नया बनाएंगे। ये अंदर देखें रोड कटी हुई है, असफाल्ट उतरी हुई है, तो ये सारी रोड नई बनेगी। और अभी जहाँ से मैं गुजर रहा हूँ ये रोड भी नई बनाई जाएगी। तो गुजरांवाला कैंट पहुंच चुका हूं मैं इस टाइम। यहां भी एक मेट्रो स्टेशन बनाया जाएगा। अब मैं मुकम्मल वन गो में तो वीडियो नहीं कर सका, रास्ते में कहीं ना कहीं रुकना पड़ा, जिस वजह से वीडियो को स्टॉप करके दोबारा से शुरू किया गया। मुझे बहुत से दोस्त कहते हैं सजाद भाई गुजरांवाला जब भी आएँ तो हमसे लाजमी मीटअप रखें, हमसे मिलें। तो मैं उनसे माजरत कि मैं नहीं मिल सका। इंशाल्लाह ताला किसी दिन, अब क्योंकि गर्मी है और फिर बाइक पे आना, ये व्लॉग्स होते ही बाइक पे हैं, इतनी दूर से बाइक पे आना गर्मी में तो मुश्किल हो जाता है ज़रा फिर सर्वाइव करना। कोशिश होती है कि जितनी जल्दी हो सकता है कि ये अपना काम करके तो वापस चले जाएं। देखिए आज मैं आया हूँ आपके साथ ये डिटेल्स शेयर कर रहा हूँ, मुकम्मल रूट कि कहाँ तक मेट्रो बस ने जाना है। तो ये सारा रूट शेयर करने का मकसद यही है कि आपको अंदाज़ा हो सके। बहुत से दोस्त ऐसे गुजरांवाला से जो यहाँ नहीं आ पाते, और स्पेशली हमारी फीमेल्स माएँ बहनें वो इस तरफ नहीं आ पाती, तो उनके लिए बेस्ट यही है कि वो घर बैठे ये अपॉर्चुनिटी, यानी कि ये अपडेट्स उनके लिए ज़्यादा मुफीद हैं, यूज़फुल है। वो घर बैठे चीज़ों को देख सकें कि क्या डेवलपमेंट्स हो रही हैं। ये बड़ी मस्जिद है एक मेरे पास लेफ़्ट साइड पे जहाँ से मैं गुज़रा हूँ, जावा अकेडमी। यहाँ पे देखिए, नहीं जावा नहीं, सॉरी जज्जा अकेडमी। यहाँ भी रोड को तोड़ा जा रहा है। अच्छा, मुझे जब मैंने लास्ट टाइम यहाँ व्लॉग किया तो मुझे कमेंट आया था कि सजाद भाई जब ऑलरेडी यहाँ पे रोड सही है तो तोड़ के न्यू क्यों बनाया जा रहा है। तो बात तो आपकी बिल्कुल ठीक है कि जब यहाँ रोड ठीक है तो उसको क्यों तोड़ा जा रहा है। लेकिन मैं सिर्फ इतना बताऊं जो मेरा माइंड अभी काम करता है, और ऐसा ही होगा, जो मेरा एक्सपीरियंस रहा है कि जब इन्होंने रूट बनाना है ना प्रॉपर, तो फिर एक मुकम्मल बगैर पैच के ये रोड बनाएंगे। तो अगर कुछ रोड बना दें बाकी छोड़ दें तो फिर आने वाले टाइम में वो रोड का लेवल जो है वो ठीक नहीं रहेगा, क्योंकि जो रोड पहले की होगी वो जल्दी टूटना शुरू हो जाएगी। फिर मसले मसाइल, तो बेहतर है कि एक दफ़ा मुकम्मल एक ही रोड बना दी जाए। तो ये पर्पज़ इनका हो सकता है। तो यहाँ पे येलो लाइन भी होगी और रेड लाइन भी मेट्रो की होगी। ये दो लाइंस का यहाँ पे अभी तक सामने आ रहा है, और हो सकता है कि दोनों तरह की यहाँ पे मेट्रो बसेस चलाई जाएं। और एक बात, तो मेट्रो बसेस की तादाद को इतना ज़्यादा कर देना कि आवाम को खड़े होकर ट्रैवल ना करना पड़े। ठीक, मैंने देखा ना लाहौर में बहुत बुरे हालात होते हैं
सीट मिलना मुश्किल है, सिर्फ पहले स्टेशन से सीट मिलती है जहां से मेट्रो बस निकलती है, अदरवाइज सीट मिलना बहुत मुश्किल होता है। तो इसलिए गुजारिश है कि मेट्रो बसेस की जो क्वांटिटी है उनको बढ़ाया जाए ताकि ट्रैवल करने वालों के लिए आसानी हो और वो सीट पे बैठ के ट्रैवल करें। इसके साथ साथ गुजरांवाला की आवाम, गखड़ की आवाम, एमनाबाद की आवाम जो भी यहाँ से ट्रैवल करे उनसे अच्छा यार ये देखना ज़रा, ये पुरानी इस तरह की गाड़ियां यहाँ चला करती थी और एक गाड़ी मुझे नजर आई है, मैं कब से ढूंढ रहा था। ब्लू कलर की भी गाड़ियां इस तरह की चला करती थी, अब इनका नाम पता नहीं क्या है, इनको कहते क्या है मुझे अब आइडिया नहीं है। तो ये काफ़ी ओल्ड मॉडल की लग रहा है। तो बात ये करने लगा था कि हमने अपने इलाके की गाड़ियों का भी ख्याल रखना है, हमारी ही जिम्मेदारी है। अगर एक अपॉर्चुनिटी, एक फैसिलिटी यहाँ पे आ रही है तो हमारे टैक्स के पैसे ही यहाँ पे इस्तेमाल हो रहे हैं, हमारा पैसा, तो हमने ही इसका ख्याल रखना है, ठीक है। तो तोड़ फोड़ नहीं करनी, और सिविक सिटीजन होने के, सीनियर सिटीजन होने के नाते आपने कोशिश ये करनी है कि आपसे बड़ा कोई अगर आता है गाड़ी में, एजेड है, तो उनको सीट जरूर ऑफर करें अपनी। इसी वीडियो के तवस्सुल से हुकूमत से गुजारिश यह भी करना चाहूँगा कि आपने ये वादा किया था कि शाहदरा से कालाशाह काकू यूईटी तक, यूनिवर्सिटी जीसी भी है, यूईटी भी है और हेल्थ साइंस भी है, वहाँ तक आपने कहा था मेट्रो बस सर्विस को लेके जाना है। ताहाल मेट्रो बस सर्विस को एक्सटेंड नहीं किया गया है। तो इस प्रोजेक्ट की अनाउंसमेंट बहुत पहले हुई थी, आप उसको भी ज़रूर एक्सटेंड करें। इसके अलावा गज्जूमता से कसूर तक भी लेके जाना है, वो भी एक्सटेंड करें। और इंशाल्लाह ये गुजरांवाला में जो ये मास ट्रांजिट प्रोजेक्ट आप देख रहे हैं, ये होगा ये कि मुरीद के तक जाएगा इंशाल्लाह ताला, और मुरीद के से आगे भी ये आहिस्ता आहिस्ता लिंक करेंगे ये ज़रूर। तो मुझे उम्मीद है इंशाल्लाह आने वाले 5-7-10 सालों में चीज़ें काफ़ी हद तक बदल चुकी होंगी। काफ़ी जगह यहाँ टूटी हुई है, यहाँ से गुजरना भी थोड़ा सा मुश्किल हो रहा है। ये कहाँ पहुँचे हैं, अप्रोक्सीमेटली हम उस जगह पहुँच चुके हैं जहाँ मैंने आपको लेके आना था, यानी कि गखड़ वाली साइड पे आ चुके हैं। और यही वो जगह होगी जहाँ से आपकी मेट्रो बस ने टर्न लेके वापस निकलना है एमनाबाद की तरफ। वो सामने मशीनरी भी खड़ी है, और ये है वो जगह जी, फाइनली हम उस जगह पहुंच चुके हैं। यहाँ पे रुक के आपके साथ मैं शेयर करता हूं, फिर आपसे इजाजत चाहूंगा। दुआओं में याद रखिएगा, जल्द मुलाकात होगी दोबारा इंशाल्लाह। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।